अस्सलाम वालेकुम असलमर्स आज हम बनाने जा रहे हैं चकोर बाज़ू चकोर बाजू की आसान तरीके से आपको कटिंग करना सिखाएंगे पहले हम बाज़ू की लेंथ नाप लेते हैं 24 इंचेस हमने इसकी लेंथ ली है अब हम इसकी विड्थ बता देते हैं 11 इंचेस इसकी विड्थ ली है हमने ठीक है आप इसकी मेजरमेंट्स इसी तरह से ही लेंगे ताकि आप आसानी से इसकी कटिंग सीख सकें अब हमने इसकी फुल लेंथ शर्ट की 39 इंचेस ली हैं और इसकी थर्टीन इंचिस इसकी हमने विर्थ ली है अब हम इसके शोल्डर्स कटिंग करने का बताते हैं आपको शोल्डर हमें आठ रखे हैं आठ पे आपने निशान लगा लेना है अब इसके जो अंदर है उसको आपने एक इंचीज रख के और उसको निशान लगा देना है ये हमारे मोदे की परफेक्ट कटिंग के लिए नाप है अब हमने दस इंचीज़ के लिए इसको अंदर डीप कटिंग किया है और इसको हमने शेप दे लेनी है चकोर शेप स्क्वायर शेप भी कह सकते हैं और चिकोर शेप भी कह सकते हैं इसको डॉट्स की मदद से आप इसको निशान लगा लें अब हमने इसकी साइजेस ट्वेल्व इंचेस रखे हैं क्योंकि हम ब्रांड के कपड़ों की जब भी हम साइजेस uh, लेते हैं तो हम उसको ट्वेल्व इंचेस ही रखते हैं ये इसके ब्रांड के कपड़ों का परफेक्ट साइज़ होता है और ये कपड़े आमतौर पर खुले ही होते हैं इसको मीडियम भी साइज़ कहा जा सकता है और लार्ज भी कहा जा सकता है दोनों तरह से कपड़े पहने जा सकते हैं अब हम इसको स्केल की मदद से लाइन ड्रॉ कर लेंगे और सीधा कर लेंगे कटिंग करने के लिए अब हम इसकी परफेक्ट कटिंग करेंगे बस हमने इसको सीधा सीधा कटिंग करना है और इसके अलावा हमने और कुछ भी नहीं करना है क्योंकि ये इस बाज़ो बहुत आसान है स्टिच करना बहुत ही इंतहाई आसान है अब इसको शोल्डर से कटिंग कर लें अब आप इसकी नीटनेस और सफाई देख सकते हैं अब शोल्डर से हमने इसको ज़रा सा और हाफ़ इंच का कट अंदर की तरफ लगाया है अब यहाँ पे हम इसको सिलाई मशीन पर रख के आपको स्टिच करके दिखाते हैं शोल्डर से शोल्डर को हमने अटैच कर लिया है इसका कट मार्क जो है हमने लगा दिया है अब इसकी स्टिचिंग कर रहे हैं हमने इसको उस कट पॉइंट तक स्टिच करना है जहाँ जो अभी हमने निशान लगाया था हाफ़ इंच इसका अंदर की तरफ अब यहाँ से हमें कपड़े को घुमा लेना है और उसको सीधा सीधा ही लेके जाना है ताकि इसकी शेप अच्छी आए यहाँ से हमने एक इंच का छोड़ देना है क्योंकि हम इसको बाद में आपको बताएंगे कि इसको एक इंच का हमने क्यों छोड़ा था यहाँ पे और इसको यहाँ पे अच्छी तरह से पक्का कर लेना है अब दूसरी साइड से हम इसको इसी तरह से स्टिच करेंगे कंधे के पास से लेकर आएंगे और उसी मार्क तक हमें इसको स्टिच करना है जो कट मार्क हमने अभी लगाया था और इसको इसी तरह से कपड़े को इसके ऊपर इसी तरह से घुमा लेना है ये हमने ट्वेल्व इंचेस तक ही हमने इसकी स्टिचिंग की है आप ज़्यादा भी कर सकते हैं कम भी रख सकते हैं जितना खुला आप पहनना चाहते हैं उतना आप खुला रख सकते हैं अब ये जो एक एक इंच हमने छोड़ा था इसको यहाँ से हमने स्टिच कर लिया है सफ़ाई से अब हमने इसके बाजू स्टिच करने हैं और बाजू का स्टिच करने के बाद हमने वहीं तक लेकर जाना है जहाँ तक हमने अपनी सिलाई करनी थी हम इनको आम बाज़ू की तरह हम मोड़ेंगे नहीं हमने सिर्फ इसको वहाँ तक पक्का कर देना है आर्म होल तक ले जाके हमने हमें इसको पक्का कर देना है हमने इसको गोलाई नहीं करनी है इसकी गोलाई नहीं करनी है बस यहीं तक ला के हमने इसको पक्का कर देंगे बिल्कुल परफेक्ट तरीके से यस इसी तरह और ये इसको हम बाजू को सीधा करके प्रेस करके अब आपको दिखा रही हूँ इस तरह से ये सीधी सीधी सिलाई आ जाएगी ये कोना बिल्कुल फिट बैठा हुआ है और यहाँ से भी ये बिल्कुल फिट है आप इसको खींच भी सकते हैं यहाँ से अब ये खींचेगा नहीं उधड़ेगा भी नहीं और बिल्कुल परफेक्ट यहाँ से स्टिच हो जु गया है ये इसके फ़ाइनल लुक आपको दिखा रही हूँ ये स्टिच करने के बाद फ़ाइनल लुक आपके सामने है प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल थैंक यू फॉर वॉचिंग